ناظرین السلام علیکم لیاقت نواز ملک آج کا تبصرہ میں آپ کی محبتوں اور دعاؤں کے ساتھ حاضر خدمت ہے آج ہمارے مہمان رانا سہیل صاحب ہیں رانا سہیل ایک سیزن جرنلسٹ ہیں اور انہوں نے اپنی صحافت کا آغاز دی نیوز سے کیا پاکستان میں کافی عرصہ انہوں نے صحافت کی اور آج کل کینیڈا میں ایک ہفت روزہ خبرنامہ کے یہ ایڈیٹر ہیں آج کا تبصرہ میں ہم رانا سہیل صاحب سے بات چیت کریں گے ہمارے ساتھ رہیے گا شکریہ رانا صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی رانا صاحب آپ ہمارے پاس آئے آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ کہ آپ کو جب بھی ہم دعوت دیتے ہیں آپ اپنے مصروفیات سے وقت نکال کے ہمارے پاس تشریف لاتے ہیں رانا صاحب پاکستان میں الیکشن ہو چکا پاکستان تحریک انصاف نے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کے حکومت بھی بنا لی حکومت بنانے میں کچھ پیچیدگیاں میں سمجھتا ہوں ایک سیاسی کارکن ہونے کی حیثیت سے کہ کچھ پیچیدگیاں رہیں کیا یہ پیچیدگیاں کوئی اسٹیبلشمنٹ کی جو روایتی ایک ڈیلنگ ہوتی ہے اس کی وجہ سے کچھ ڈیلے ہوا یا کہ یہ عمران خان صاحب کے اور پاکستان تحریک انصاف کی اپنی حکمت عملی تھی بہت شکریہ جی آپ کا آپ نے مجھے بلایا جو آپ کا کوسچن ہے ملک صاحب وہ کہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی کسی کو کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس سے پہلے بیڈ ایکسپیرینس کر چکی ہے جب انہوں نے میاں صاحب کو ہیوی مینڈیٹ دلوایا تھا اب تو چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو گئی نا کہ میاں صاحب کی وہ جو وکٹری تھی وہ اپنی نہیں تھی اسٹیبلشمنٹ نے دلوائی تھی اس کے بعد سے ان کا بیڈ ایکسپیرینس ہے کہ انہوں نے کسی کو اتنا سٹرانگ ہولڈ نہیں دینا اسی واسطے عمران خان کی جو سیٹیں آئی ہیں یا انہیں ضرورت پڑی ہے آزاد امیدواروں کی یا دوسرے الائنسز کی اس لیے پڑی تاکہ وہ اتنے سٹرانگ نہ ہو جائیں تاکہ اسٹیبلشمنٹ کی بات ماننے سے باہر چلیں اس دائرہ کار سے باہر چلے جائیں تو یہ چیزیں ہمیشہ ہوتی رہی ہیں پاکستان میں اور اب بھی یہی ہوتی لیکن اپنا رانا سہیل صاحب میں جہاں تک عمران خان صاحب کو جانتا ہوں جی عمران خان صاحب نے بینگ اے کرکٹ کیپٹن انہوں نے فیصلے وہی کیے جو ان کے دل و دماغ میں تھے جی چاہے وہ پی سی بی کا چیئرمین ہے اس کی بھی بات زاہد اکبر صاحب ان کی بھی بات کو انہوں نے رد کیا اور انہوں نے وہی بات کی جو وہ سمجھتے تھے کہ کرکٹ کی بہتری ہے تو اگر وہی عمران خان صاحب ہیں وہی ان کی سوچ ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کو بہت بیڈ ایکسپیرینس ہوگا عمران خان صاحب کے ساتھ کیا کہتے ہیں آپ بالکل درست فرمایا جی آپ نے اسی لیے تو آپ کو اگر یاد ہے اس سے پہلے جو ہم نے پروگرام کیے تھے الیکشن سے پہلے میرے سمیت بہت سے لوگوں کی رائے تھی کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو پرائم منسٹر نہیں لائے گی ون آف دا ریزن یہ بھی اس میں ہم کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کی وہ بات نہیں مانیں گے وہ اپنی بات منوائیں گے اور یہ ایکسپیرینس عمران خان کا ایک پازیٹیو ایکسپیرینس ہے کرکٹ کے اندر بھی اگر کسی بات کا فیصلہ کیا اس کا رزلٹ وہی آیا جو عمران خان نے کہا تھا بالکل اس کا مطلب ہے وہ بندہ فورس ہی کر سکتا ہے چیزوں کو نا تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ ہارڈ ٹائم دے گی عمران خان کو لازمی دے گی اور میں تو یہی کہوں گا کہ عوام کی اتنی سپورٹ ہے شاید اسٹیبلشمنٹ اس کے اندر اس وقت وہ کام نہ کر سکے جو پہلے کرتی رہی ہے کیونکہ عوام کا پریشر بہت زیادہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے پریشر سے دیکھیں جی بات یہ ہے کہ ہم پہلے بھی یہ بات کرتے ہیں کہ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ ملک میں جمہوریت قائم ہے جی حالانکہ میں کل ایک پروگرام دیکھ رہا تھا اس میں سیاستدانوں پہ ایک ہماری میں ٹی وی اینکرز کی بات کرتا ہوں کہ آج کل صحافی جو ہیں وہ ناپید ہو چکے ہیں ٹی وی اسٹیشن سے اور وہاں پہ میڈیکل ڈاکٹرز بیٹھے ہیں اور وہ بڑے ڈونگرے برساتے ہیں
صحافت کے, تو ایک خاتون ٹینکر یہ کہتی ہیں کہ 30 سال سیاستدانوں نے حکومت کی اور ملک کے آئین میں کوئی تبدیلی نہیں کی, پرانے قوانین جو ہیں وہی لاگو ہیں. تو میں ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ جناب علی, آپ کی آزاد جوڈیشری نے ایک ڈکٹیٹر کو یہ اختیار دیا کہ آپ آئین میں ترمیم کر سکتے ہیں, نہ آپ کو اسمبلی کی ضرورت ہے اور نہ آپ کو سینٹ کی ضرورت ہے. بالکل ایسا ہوا. تو جناب, آپ سیاستدانوں پر تو لان تان کرتے ہیں اس لیے کہ وہ صاف ٹارگٹ ہیں, جی, لیکن ان جرنیلوں پہ کیوں نہیں کرتے جنہوں نے ملک کے اداروں کی تہس نہس کر دیا ہے؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ سر, اس کے بارے میں یہ الفاظ بولنے کے لیے جرات چاہیے, اور پاکستان کے اندر جو ایٹماسفیئر ہے وہاں پر میں نہیں سمجھتا کوئی بھی آدمی یہ بول سکتا ہے. وہاں پر تو ہمارا اس وقت کا جو پرائم منسٹر تھا, اس وقت کا پرائم منسٹر, وہ بھی کہتا تھا خلائی مخلوق, وہ بھی نام نہیں لیتا تھا فوج کا. تو وہاں پر تو ایک خوف کی فضا ہے, اس لیے نہیں کرتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جن کی آپ نے بات کی ہے, صحافی ہونا اور اینکر پرسن ہونا دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں. جی بالکل. ایک جو جرنلسٹ ہے وہ اینکر ہو سکتا ہے, ضروری نہیں کہ جو اینکر ہے وہ جرنلسٹ بھی ہو. جی جی بالکل. وہ شوبز سے, موسٹلی لوگ شوبز سے ہیں, بالکل. یا کمرشل ہیں, وہ ایم بی اے وغیرہ کر کے آئے ہیں, بچے جی. بچیاں ہوں جی, وہ جی. ہیں, یا شوبز کے لوگ انہوں نے بٹھائے ہیں تاکہ میکسیمم یہ لوگ اس کو پروگرام کو دیکھیں, ریٹنگ کا. تو جرنلسٹ اور اینکر کے لیے مجھے نہیں پتا کس کی بات کر رہے ہیں آپ, لیکن جب کوئی اینکر پرسن یا کوئی بھی آدمی بات کرتا ہے تو اس میں پھر اتنی جرات بھی ہونی چاہیے نام لے کے بات کریں. جی جی. اور یہ واقعی ہوا کہ انہوں نے جناب علی 3 سال کی انڈورسمنٹ دے دی تھی. بالکل. 3 سال کی انڈورسمنٹ دے دی تھی فوج. دیکھیں جی, انہوں نے پوچھا آپ کتنے سال رہیں گے؟ ہاں جی. انہوں نے کہا جی ہم 2.5 سال تک ہم صفائی کر کے نکل جائیں گے, ہم آپ کو 3 سال دیتے ہیں. 3 سال دیتے ہیں. یہ جوڈیشری کا فیصلہ ہے جی, اس پہ کوئی اعتراض نہیں کرتا. دیکھیں رانا صاحب, ہم اسٹوڈنٹ تھے اور میں اس جگہ سے تعلق رکھتا جہاں پہ فوج ہوتی تھی اور ابھی بھی ہے. ہماری ایک میجر کے لڑکے سے لڑائی ہو گئی, میجر صاحب کے لڑکے سے لڑائی ہو گئی, تو 3 ان کے بچے تھے, ہم 2-3 بھائی, ہم بھائی تھے, ہماری لڑائی ہو گئی. تھوڑی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ میجر صاحب ایک فوجیوں کا ٹرک بھر کے اچھا ہمارے گھر پہ آ گئے حملہ کرنے کے لیے. اچھا. تو میرے بھائی نے, جو میرے بڑے بھائی ہیں شوکت ملک صاحب, تو انہوں نے کہا کہ میجر صاحب ایک فوجی کو میں نے مار دینا ہے اور اس کی موت کا ذمہ دار آپ ہوں گے, اب آپ پہ منحصر کرتا ہے کہ آپ. تو یہ گینگسٹر کی طرح آپ پہ کرتے رہے ہیں. میں جب لوگ کہتے ہیں فوج ہماری شان ہے آن ہے, لیکن فوج کو کم از کم عزت کے ساتھ بیرکوں میں رکھیں اور اپنے کام پہ توجہ دیں, کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی ملک صاحب, یہاں پر فوج کو دو طرح سے لیا جاتا ہے. جو ایک جنرل کنسیپٹ ہے نا, جب فوج کے بارے میں بات کرتا ہوں, میں کرتا ہوں یا آپ کرتے ہیں, دوسرے لوگ کرتے ہیں, تو لوگ ان فوجیوں کو سمجھتے ہیں جو کہ بارڈرز پہ ڈیوٹیز کر رہے ہیں. جی جی بالکل. جو ہماری عزتوں کی حفاظت کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, بالکل کر رہے ہیں. اور ہم جس فوج کو کریٹیسائز کر رہے ہیں, یہ وہ فوج ہے جو جی ایچ کیو میں بیٹھتی ہے یا ڈرائنگ روم میں. 9 to 5 بس, جو 9 بجے دفتر پہنچتے ہیں اور 5 بجے گھر, 5 بجے آ جاتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہم اس فوج کو کریٹیسائز کرتے ہیں, ان کی پالیسیز کو کریٹیسائز کرتے ہیں. اور یہ ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستان کے اندر رولنگ جو ہے جی پارٹی کہتا ہوں میں, وہ فوج ہمیشہ سے فوج ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل ضیاء کے ٹائم پہ ہمارے ایک سیٹھی صاحب ہوا کرتے تھے پنڈی میں, جی, وہاں پہ ایک آرمی کیپٹن صاحب جو ہے لڑکیوں کو آتے تھے دیکھنے کے لیے, تو انہوں نے منع کیا, تو تھوڑی دیر کے بعد ایک ٹرک آیا اور اس کے ہوٹل کو تہس نہس کر دیا, اس کے ویٹرز کو مارا, اور کوئی سب دیکھ رہے تھے, کوئی سامنے نہیں. ملک صاحب یہ تو اس کا ایک کسی بھی فرد کا ایک انڈیویجول ایکٹ ہے نا جی. جی ٹھیک ہے, افسر اگر افسر ہے اس نے اپنے وہ لے آیا جناب, اپنی وہ پوری کی پوری یونٹ اٹھا کے لے آیا, تو اس کا انڈیویجول ایکٹ ہے, اس کے لیے ہم پوری فوج کو نہیں کر سکتے. نہیں وہ نہیں کر سکتے. لیکن دیکھیے جن لوگوں نے وہ واقعہ دیکھا ہوگا, 100 ہوں 50 ہوں جتنے بھی ہوں,
उन लोगों के जहन में फौज के बारे में क्या इंप्रेशन गया होगा। बिल्कुल सही बात है, हम तो एक जनरल इंप्रेशन की बात करते हैं ना जी, तो वही बात है जी यहाँ पर कि फौज के लिए फौज जो है जी पॉलिसी मेकिंग में हर मुल्क में होती है, बिल्कुल हर मुल्क में होती है पॉलिसी मेकिंग में। पॉलिसी मेकिंग में ये जाए पावर शेयरिंग में ना जाए, इन्हें पॉलिसी मेकिंग में रहना चाहिए, पावर शेयरिंग में नहीं आना चाहिए। तो ये क्या समझते हैं, पावर शेयरिंग का ये चक्कर है, ये सारा पावर शेयरिंग है ना जी। अच्छा, आप बड़ी जरूरत की है जी, कोर्ट ने जो असद दुरानी का नाम लिया, उनका नाम लिया, वो असद खान केस के अंदर क्या किया किसी ने अभी तक उनका? तो असद दुरानी के केस का क्या हुआ, कुछ पता चला? किसी का कुछ भी नहीं। असद दुरानी साहब हैं, सुना है कि इंग्लैंड में पहुंच गए हैं वो। सर जितने भी आप अपने जितने आपके आर्मी चीफ हैं पहले, उनको देखें कौन कहां कहां बैठा हुआ है। आर्मी चीफ आपके मुल्क में रहते कहां, कोई दुबई में रह रहा है, कोई इंग्लैंड में रह रहा है, कोई अमेरिका में रह रहा है, कोई ऑस्ट्रेलिया में रह रहा है। और जो जनरल राहील शरीफ पे वो लगाया था कि जनाब इन्होंने NOC नहीं दिया, हाँ जी वो बात ही ख़त्म हो गई, वो बात ख़त्म हो गई। तो ठीक है, फ़ौज को आना चाहिए, अपने हर चीज़ के रूल्स हैं, हर अदारे के रूल्स हैं, उन्हें भी अपने रूल्स के अंदर रहना चाहिए। ठीक है, पॉलिसी मेकिंग में है, जो डिफेंस की हमारी पॉलिसी उसके में है, पावर शेयरिंग में नहीं आना चाहिए। अच्छा, अब दूसरी बात जो है जी, ये तो हमने बात कर ली, अब मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उनकी ज़मानत का मुझे नहीं बंद फैसला महफूज हो चुका जी। अब वो फैसला क्यों महफूज हुआ, कोई नैब के केसेस में मुझे लगता है कि कोई कत्ल का केस तो था नहीं जी, और अभी वो जेल में हैं और उन पे ECL जो है लागू हो गई कि आप मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब जो है मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। वो जेल से बाहर नहीं जा सकते, मुल्क से क्या बाहर जाएंगे। अब इसके अलावा दूसरी बात यह है कि आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर को भी 27 अगस्त को तलब कर दिया गया है, तो आप क्या देख रहे हैं कि ये क्या होने जा रहा है? देखिए जी, अगर आप गौर करें ना जी, ये जो सारी वहाँ पे एक फिल्म चल रही है पाकिस्तान में, मरियम नवाज़ जेल में है, नवाज शरीफ जेल में है, और गवर्नमेंट बनने के फौरन बाद जो ऑर्डर किया जाता है वो उनका ECL पे इनका नाम पुट करना होता है। एक आदमी जैसे आपने कहा ऑलरेडी जेल में है, तो ECL पे नाम डालने का क्या मतलब? उसका वाज़े मतलब ये है कि नैब का जो फैसला है नवाज शरीफ के हक में आ रहा है। नैब का नहीं बल्कि हाई कोर्ट का, हाई वो नैब के सिलसिले का जो केस है, हाई कोर्ट का फैसला इनके हक में आ रहा है। नहीं तो इन्हें कोई ज़रूरत नहीं थी कि उसका नाम ECL पे बहुत पहले डाल देते। ये मेरी अपनी अजम्पशन है, ज़रूरी नहीं कि मैं ठीक हूँ। वजह सिर्फ ये नज़र आती है कि मियाँ साहब का हाई कोर्ट का फैसला उनके हक में आया, मियाँ साहब वहाँ पर बाहर आ गए, रिलीज़ हो गए, रिलीज़ होकर फ़ौरन जहाज़ पर बैठेंगे, निकल जाएंगे, इसलिए उनका नाम पहले ECL पर डाल दिया गया। लेकिन मुझे नहीं लगता मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो इस दफ़ा जी वो मुल्क से निकलने की कोशिश करेंगे। देखिए जी, जो भी गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग हैं या अथॉरिटीज़ हैं, कंसर्न अथॉरिटीज़, उनका होगा शुबा के निकल जाएंगे, इसलिए इसी ECL पे डाले। ऐसे ब्रेक लेते हैं जी जी। ब्रेक के बाद जो आसिफ अली जरदारी साहब पे और फरियाल तालपुर साहबा पे जो बना है, इस पे भी बात करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं और राणा सुहेल साहब से बातचीत करते हैं। शुक्रिया नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे एक मरतबा फिर राणा सुहेल साहब के साथ। जी राणा साहब, हम बात कर रहे थे आसिफ अली जरदारी साहब की और फरियाल तालपुर साहबा की, इन पे भी कोई मनी लॉन्ड्रिंग के जो इल्ज़ामात हैं और उनको भी तलब किया गया है जी। तो क्या समझते हैं कि ये वही एक रिपीट सिलसिला चलेगा जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब का चला? जी सर, रिपीट सिलसिला चलने की बात नहीं है इसके अंदर, क्योंकि उन्होंने क्लेम किया है गवर्नमेंट ने कि हम करप्शन फ्री करेंगे कंट्री को। जी जी, उन्हें करप्शन के अंदर जहाँ जहाँ भी कोई इन्वॉल्व नज़र आता है वो उसके ऊपर एक्शन ले रहे हैं, और लेना भी चाहिए, लेना भी चाहिए, और हमें सपोर्ट करना चाहिए बेशक वो किसी के भी खिलाफ हो। बिल्कुल, अगर ये जरदारी और तालपुर या दूसरे नवाज शरीफ और मरियम नवाज या हसन हुसैन किसी के बारे में भी करेंगे तो कल को लोग ये भी कहेंगे इस पार्टी के अंदर तहरीक इंसाफ के अंदर भी ये लोग हैं, इनका भी करें, तो वो भी इनको करना पड़ेगा। मैं फिर ये कहूँगा कि हमारी पार्टी है पाकिस्तान। बिल्कुल, पाकिस्तान है तो हम हैं, हमारी पार्टी है जी पाकिस्तान।
जो भी पाकिस्तान के लिए काम करेगा हम उसके साथ। लेकिन जी इमरान खान साहब ने, ने, ने जो ये कहा कि ये स्वाबदीदी फंड्स जो हैं MNAs के या वुजरा के और इलाज के लिए बाहर जाना और ये जो चीज़ें हैं इनको ख़त्म किया, ये बड़ी खुशाइंद बातें हैं, ये तो बिगनिंग है। और हो सकता है कि जिस एजेंडे पे इमरान खान साहब अमल करना चाहते हैं वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए है जी, बिल्कुल सही, बिल्कुल ना कि उनकी बेहतरी के लिए और उनकी पार्टी में भी जो काली भेड़े हैं जी, ठीक है ना, हैं ऐसे। देखें 1985 के बाद, 1985 में जो इलेक्शन हुआ, पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो सियासतदानों के हाथों से निकल गई, बिल्कुल निकल गई, और पॉलिटिक्स में ऐसे लोग आ गए जो पैसे के जोर पे, ख्वाब वो स्मगलिंग करते थे, ख्वाब वो बिजनेस करते थे, कुछ भी था, लेकिन वो गैर जमाती इलेक्शन हुए और उसमें वो खेप आ गई जी। अब ये हर पार्टी में आप देखें कि वही पार्टी, वही बंदे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, वही बंदे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में चले गए। मुस्लिम लीग नवाज पे अताब आया तो जनाब अली वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो अक्रॉस द बोर्ड इमरान खान साहब अदारों को इतना मजबूत कर दें कि उनमें पॉलिटिकल जो इंटरफेरेंस है जी, वो ख़त्म हो जाए और मुल्क के जो आवाम हैं, आम लोग हैं, उनकी बेहतरी के लिए कोई कानून साजी हो जाए। देखिए जी मलक साहब, 85 के बाद जो सबसे बुरी बात हुई है हमारे पार्लियामेंट के साथ वो ये हुई है कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन को इतना गंदा पोर्ट्रे किया गया है जिस तरह के ये सब लोग ही गलत, उसके अंदर गलत लोग आए डाले गए। मजलिस शूरा आप देख लें जो बनी थी उससे पहले, मजलिस शूरा में क्या था, ये सारी मजलिस शूरा फिर बाद में पार्लियामेंट के अंदर आई, तो जो करप्ट लोग थे इंडक्ट किए गए थे इसके अंदर। तो जिस तरह अब सिस्टम है, पढ़े लिखे लोग आए हैं, पढ़े लिखे आने भी चाहिए, इस तरह इस इदारे की एक तो इज्जत बहाल होगी और दूसरा इसकी परफॉर्मेंस बढ़ेगी। अच्छा एक बात जो मैं अभी मेरा आई कि यूथ जी, इमरान खान को यूथ ने बहुत सपोर्ट किया और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की 80-90% जो यूथ थी उसने इमरान खान साहब को, लेकिन जब काबीना बनती है जी तो यूथ का पता ही नहीं चलता। नहीं खैर ये डिफरेंट चीज़ होती है मलिक साहब, देखिए पढ़े लिखे लोग, इतने पढ़े लोग जो जिन्होंने अमेरिका की सिटीजनशिप छोड़ी और पाकिस्तान में जा के तहरीक इंसाफ में इलेक्शन में हिस्सा लिया, पढ़े लिखे लोग वो तो नज़र ही नहीं आ रहे। नहीं, बात ये नहीं है जो आपने कहा कि यूथ ने सपोर्ट किया, यूथ ने भुट्टो साहब को भी बहुत सपोर्ट किया था जी जी। यूथ हर वक्त की जो है ना पाकिस्तान के अंदर, जब भी हमारी यूथ जिस भी इरा में आप देखें, हमारी यूथ ने हमेशा राइट पर्सन को सपोर्ट किया है, लेकिन जब वक्त के साथ वो बड़े हो जाते हैं, कुछ हो जाते हैं ना, उसके बाद उनके व्यूज़ चेंज हो जाते हैं। सेम वे इमरान खान जो है, इसको यूथ ने किस लिए सपोर्ट किया है, तहरीक इंसाफ को सपोर्ट नहीं किया, इमरान खान को सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने उन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ अपनी रिजेंटमेंट शो की है, उन लोगों के ख़िलाफ़ अपनी रिजेंटमेंट शो की है जिन लोगों ने इतनी देर पाकिस्तान में इक्तदार किया लेकिन बनाया कुछ नहीं पाकिस्तान का। अच्छा अब ये बातों से बातें निकलती हैं, सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि जैसे मैं कोई जॉब करता हूँ जी और मेरी जॉब ख़त्म होती है, मैं रिटायरमेंट पर चला जाता हूँ तो मेरी एक्सटेंशन हो जाती है, बार दफ़ा मुझे दूसरा जॉब कोई ऑफर हो जाता है, और हमारे मुल्क के जो नौजवान हैं, जो यूथ हैं, वो बेरोज़गार फिर रहे हैं, तो इस चीज़ में पाबंदी होनी चाहिए कि एक आदमी जब रिटायर होता है, वो रिटायर हो गया, उसको एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी, या किसी दूसरे महकमे में नौकरी करने के लिए जब वो जाता है तो कम अज़ कम यूथ को, या जो हमारे नौजवान पढ़े लिखे जो सड़कों पर घूम रहे हैं उनको नौकरियां देनी चाहिए। देखिए आपका आइडिया बहुत अच्छा है और ज़्यादातर मुल्कों में यही होता है जी जी, कि वहाँ पर एक्सटेंशन वहाँ पे दी जाती है जहाँ पर आपको कोई उसका रिप्लेसमेंट नहीं मिलती जी जी। आपके पास तो एक एक सीट के ऊपर 2000 की रिप्लेसमेंट मौजूद है, बिल्कुल बिल्कुल, तो आप क्यों एक्सटेंशन दे रहे हैं? एक्सटेंशन कोई उसकी इस वजह से नहीं दी जाती कि उस आदमी की महकमे को ज़रूरत है, एक्सटेंशन अब्लाइज करने के लिए दी जाती है, और अब्लाइज उसको किया जाता है जिससे कुछ बेनिफिट लिया होता है।
तो वो बार्गेनिंग चलती है ना, इसलिए ये एक्सटेंशन जो है या रिटायरमेंट के बाद सेकंड जॉब जो है ये ख़त्म करनी चाहिए। इसका क्या तरीकाकार क्या होना चाहिए कि तरीकाकार? सबसे पहला तरीकाकार तो आप ये देखें ना, फिर आप बात करेंगे, फिर कहेंगे जी फ़ौज को टारगेट कर रहे हैं। एक होती थी फ़ौजी फाउंडेशन, अब कितनी बन गई हैं चीज़ें फ़ौज की। जितने फ़ौजी निकलते हैं जाके वहाँ पर जॉब कर रहे हैं, रिटायर्ड फ़ौजी, क्या वहाँ पर सिविलियन नहीं जॉब कर सकते? हमारी यूथ नहीं वहाँ पे जॉब कर सकती? कितनी वैकेंसीज निकलेंगी देखें जरा। वो सिर्फ फौजी फाउंडेशन तो नहीं है जी, वो तो जनाब बैरिया टाउन में भी है सब। नहीं नहीं, मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ, सिर्फ एक फौजी फाउंडेशन होती थी ना जिनके पास एक दो शुगर मिल्स होती थी और कुछ नहीं होता था। अब तो हर अदारे के अंदर फौज अपने बंदे रिटायर्ड ऑफिसर लेके आ रही है, तो फौज का जो रिटायर्ड बंदा भी, आपने अपनी लाइफ इंजॉय कर ली, अपने सैलरी ले ली, आपके बच्चे बड़े हो गए, जवान हो गए, अब किसी और को मौका दें वहाँ पर आके वो जॉब करें। तो इस तरह होना चाहिए अदारों के अंदर, शायद कानून साजी की हो जाए। और ये जो एज लिमिट है यहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी में, इनमें भी कमी होनी चाहिए? पहले भी एज लिमिट तो कम की गई थी, रिटायरमेंट एज कम की गई थी, लेकिन उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना फ़र्क इससे पड़ता है। आप कहाँ तक रिड्यूस करते रहेंगे जी इसकी? हालांकि अब तो जो है ना जी एवरेज एज वो बढ़ रही है, साइंस एवरेज एज बढ़ रही है, पाकिस्तान में भी थोड़ी सी बढ़ी है, लेकिन ये कि इसका ये हाल नहीं कि उसको रिड्यूस कर दिया जाए एज लिमिट को। ये है कि जो लोग कैपेबल हैं, जिनका राइट बनता है, उनको वहाँ पर जॉब दी जाए। हर बंदे को दो दो बारियां ना दी जाएं। ये तो यही है ना, क्रिकेट खेल रहे हैं तो मैं तो दो बारियां लूंगा, तो ये नहीं होना चाहिए, हर एक की एक बारी होनी चाहिए। नहीं, वो बारियों की बारी नहीं है, वो जिसका बैट होता था ना जी, वो अपनी बारी लेके कहता था अपना बैट लेके आओ। तो इस तरह का रवैया नहीं होना चाहिए सर। तो लोगों को बड़ी उम्मीद है, वैसे इस हुकूमत से बड़ी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कुछ पॉली। और ये कि इसके अंदर ऐसे लोग हैं जिस तरह आपने कहा ना कि बुरे लोग हैं, इसके अंदर अच्छे भी लोग हैं जो इन तलख तजर्बों से गुजर चुके हैं जी जी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि खान साहब को ज़रूर इस सिलसिले में प्रपोजल्स देते रहेंगे, और इस तरह प्रपोजल से ही चल के पॉलिसीज बनती हैं। देखिए जी, मैं अभी बात खान साहब की आई तो जो असम्बली का पहला इजलास हुआ जी, अब अच्छा इसमें असम्बली के जो हुआ और मियां नवाज शरीफ ने जो बनाया सदर मुस्लिम लीग नवाज का शहबाज शरीफ को, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इतने अरसे के बाद जो पॉलिटिशियन एक्सपोज हुआ वो शहबाज शरीफ। शहबाज शरीफ एक एडमिनिस्ट्रेटर तो हो सकते हैं, होंगे, लेकिन बीइंग ए पॉलिटिशियन उन्होंने बहुत मायूस कौन बातें की, और मतलब एक उनकी हैसियत का जो पॉलिटिशियन था मैं देखता था वो मुझे नज़र नहीं आया। उसके बाद अच्छा उनके इर्द गिर्द लोग इकट्ठे हो गए कौमी असम्बली में। इमरान खान साहब जो हैं, चूंकि वो नए हैं, इमरान खान साहब कोई पुराने पॉलिटिशियन तो हैं नहीं, ठीक है उन्होंने काफ़ी, और खान साहब में गुस्सा भी है थोड़ा सा उनको आता है, तो खान साहब के भी इर्द गिर्द लोग इकट्ठे हो गए, और जो माहौल ठीक किया कौमी असम्बली के इजलास का वो बिलावल भुट्टो जरदारी ने किया जी, जैसे वो। तो आप क्योंकि देखें अब इमरान खान साहब भी ही 65 जी, मियां नवाज शरीफ साहब भी और आसिफ जरदारी साहब भी, जो हमारी खेप है पॉलिटिशियंस की देयर ओवर 60, अब हमें नई खेप की ज़रूरत है। और ये स्टूडेंट्स यूनियन जो हैं जी, सबसे पहले जो पहला दरसगाह है किसी पॉलिटिशियन की, ये शेख रशीद वगैरह ये सारे स्टूडेंट्स यूनियन से आए हैं, जवेद हाशमी, ये शेख रशीद, ये सारे सब स्टूडेंट यूनियन से। तो ये अभी तक पाबंदियां हैं स्टूडेंट्स यूनियन पे, राइट? तो हमें एक नई खेप चाहिए, तो सबसे पहला काम तो इमरान खान साहब का ये होना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स यूनियन हैं मुल्क में उनको बहाल किया जाए। क्या कहते हैं? स्टूडेंट्स यूनियन को बहाल किया जाए और जो मुख्तलिफ अदारों की फैक्ट्रियों की यूनियंस हैं वो भी बहाल, ट्रेड यूनियंस वो भी बहाल कीजिए। स्टूडेंट्स यूनियन का सिर्फ एक नुकसान है जो बताया जाता है या होता है, हमने भी देखा है कि वहाँ पर लड़ाई झगड़े हो जाते हैं स्टूडेंट्स के अंदर। इस चीज़ को बड़े प्यार से कंट्रोल किया जा सकता है, ये नहीं कि कंट्रोल नहीं हो सकती, लड़ाई झगड़े तो इलेक्शन में भी होते हैं जी जी बिल्कुल, इसका यह नहीं मतलब कि इलेक्शन ख़त्म कर दिया जाए।
तो स्टूडेंट्स यूनियन होनी चाहिए। स्टूडेंट यूनियन से आदमी आपका पॉलिश होकर निकलता है, एक लड़का या कोई भी एक लीडर बनता है, उसका एक विजन बनता है, वो चीज़ों को मैनेज करना जानता है, सोचना जानता है, लाइन बनानी जानता है। स्टूडेंट यूनियन से फिर आगे चलते हैं आप, और जितने भी हमारे लोग स्टूडेंट यूनियन से आए हैं वो कामयाब रहे हैं। नहीं, बड़े कामयाब रहे हैं जी, बेशक वो आपको पसंद हो या ना पसंद हो। देखिए जी, परवेज रशीद साहब हुए, परवेज रशीद है, साद रफीक है, अहसन इकबाल है, जावेद हाशमी है, बड़े से नाम है आपके पास। ये पॉलिटिकल मतलब लोग हैं, इनको एक एक दरसगाह है जो स्टूडेंट्स यूनियन है, तो उसके लिए आप कुछ उन पे पाबंदियां लगा दें कि आप ये जो अगर किया गया किया जाएगा तो ये आप पे पाबंदी लग जाएगी। तो ये आपका एक है जिसपे स्टूडेंट्स को बिठा के उनके साथ एक उनका जाप्ता है इखलाक बनाना। लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक प्रॉब्लम आता है, जो रूलिंग पार्टी होती है ना, जो उसकी स्टूडेंट यूनियन होती है, वो फिर वो यूनिवर्सिटी में बदमाशी करती है, जो रूलिंग पार्टी होती है ना जी, क्योंकि उससे वहाँ से पूरी सपोर्ट होती है गवर्नमेंट की, तो वहाँ पर जाके काम ख़राब हो जाता। तो इस तरह का किया जाए कि गवर्नमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व ही ना हो, वही चीज़ ज़ाब्ता अख़लाक बनाना चाहिए, कोई गवर्नमेंट इन्वॉल्व ही ना। और फिर जो यूनियन है, फ़र्ज़ करें तहरीक इंसाफ यूनियन है या पीपल्स पार्टी की या जमीयत की या दूसरी हैं, इनके अपने अंदर इस तरह का बनना चाहिए जो कि गवर्नमेंट के साथ बैठ कर वो ज़ाब्ता अख़लाक बने। लेकिन मैं तो कहता हूँ कि ये नाम ही ख़त्म होने चाहिए स्टूडेंट्स यूनियन में। नहीं, ये तो बना लिए ना जी, अब तो सारे वही चल रहे हैं। नहीं चल रहे हैं जी, और फिर उसी नाम से आएंगी, ये नाम नहीं ख़त्म होंगे, उसी नाम से आएंगी, क्योंकि जब स्टूडेंट ने बाहर निकलना इन्हीं पॉलिटिकल पार्टियों के अंदर आके उन्होंने मर्ज। राणा साहब फिर ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद दोबारा राणा सुहेल साहब के साथ बातचीत होगी। शुक्रिया। नाज़रीन बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, एक मरतबा फिर राणा सुहेल साहब के साथ। राणा साहब, जो शुरुआत हुई तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जी, बहुत खुशाइंद बात है कि उन्होंने हुकूमत बनने के 3 दिन बाद एक कैबिनेट मीटिंग भी की। हालांकि कुछ अर्सा पहले कैबिनेट मीटिंग्स के जो लोग कैबिनेट मीटिंग करते ही नहीं थे, रवायत ख़त्म होती जा रही थी। एक किचन कैबिनेट होती थी, 3-4 लोग होते थे, वो फैसले करते थे। दो चीज़ें होनी चाहिए कि कैबिनेट के इजलास जो हैं, और हालांकि देखें ना, ईद के 3रे दिन इन्होंने कैबिनेट का पहला इजलास किया, बड़ी अच्छी बात है। कैबिनेट में कैबिनेट के इजलास हों और खान साहब खुद हर इजलास में, कौमी असम्बली के इजलास में वहाँ पे हाजिर हों, अपने वज़रा की कारकर्दगी देखें और वो सवालात जो अपोजिशन करती है उनके जवाबात देने की कोशिश करें। और अपोजिशन को ये चाहिए कि मुल्क को जो दरपेश मुश्किलात हैं उसके लिए हकूमत का साथ दें। हाँ, अगर आप ये समझते हैं कि उनकी पॉलिसीज़ मुल्क के लिए ठीक नहीं हैं तो आप तनकीद करें, लेकिन जहाँ पे हकूमत ठीक है उसमें उनका साथ दें। और जिस तरह आपने ये फरमाया कि मुल्क है तो हम हैं, मुल्क है तो सियासत है, मुल्क है तो एक दूसरे के साथ सियासी इख्तलाफात भी है, बिल्कुल हर चीज़ मुल्क के साथ जुड़ी हुई है। तो इस वक्त जो हालात हैं, और जैसे कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी ये कहा कि मियाँ इमरान खान साहब, आप अगर कोई बात करेंगे मुल्क के मफाद में होगी तो हम आपका साथ देंगे, और ये बड़ी खुशाइन बातें हैं, क्या कहते हैं आप? ये इस सिलसिले में ये है जी कि सबसे पहले तो इस चीज़ को मानना पड़ेगा कि इमरान खान ने शौक यह है कि मेरे अंदर वो पोटेंशियल है जो जिसकी आप मुझसे तवक्को रखते हैं जी। इमरान खान ने यह शौक किया है जी, बिल्कुल। ईद के 3रे दिन इजलास बुला लेना कोई छोटी बात नहीं है जी। और वाकई, और उसके बाद इससे भी अगला स्टेप उन्होंने कहा है कि मैं काबीना की मीटिंग एक वीक में 2 बार किया करूँगा, 2 मीटिंग्स कॉल करूँगा वीकली, एक ट्यूजडे को एक फ्राइडे को। अच्छा, तो जब ये 2 मीटिंग्स कॉल होंगी एवरी वीक तो आपका क्या ख्याल है कि परफॉर्मेंस उसके अंदर बढ़ेगी नहीं? और मैं ये एक और चीज़ का मुझे है इसमें
कि इमरान खान मेरा ख्याल है विद इन सिक्स मंथ्स कोई एक दो तीन मिनिस्टर भी अपने बदलेंगे। शफल नहीं, शफलिंग ये नहीं करेंगे कि वो डेलिब्रेटली करना चाहते हैं, क्योंकि अंदर इसमें नज़र आ रहा है कि एक दो तीन मिनिस्टर इस काबिल नहीं है कि वो मिनिस्ट्री ले सकें या वो चला सकें। तो जब वो परफॉर्मेंस नहीं दे सकेंगे तो इमरान खान उनको चेंज करेंगे, और चेंज करने के बाद इमरान खान की क्रेडिबिलिटी और बढ़ेगी। देखिए जी, इलेक्शन में जब इलेक्शन होता है ना जी, तो इलेक्शन कम्पेन एक डिफरेंट जी, उसमें लोगों को अपने करीब लाना होता है, उसमें बात चीज़ें ऐसी भी हो जाती हैं जो नहीं हो सकती। जैसे इमरान खान साहब ने भी कुछ कहा होगा 100 डेज का कहा आपका, मसला ये नहीं है। देखिए मैं पिछले प्रोग्राम में भी एक बात कर रहा था कि जुल्फकार अली भुट्टो से सरदार अब्दुल कयूम खान साहब मिलने आए, तो भुट्टो साहब ने उनसे कहा सरदार साहब से कि सरदार साहब जब हम अपोजिशन में होते हैं ना तो हम बड़ी बड़ी बातें कर जाते हैं, क्योंकि हमें खोने के लिए कुछ नहीं होता। सही बात है, हम जो बात भी करते हैं हमें खोने के लिए कुछ नहीं है, हम अपने लोगों को अपनी तरह रागब करने के लिए हर बात कर देते हैं, लेकिन जब हुकूमत में आते हैं वेरी फ्रेजाइल पोजीशन, फिर हमें पता चलता है कि हमें क्या क्या मुश्किल हैं। तो इस वक्त जो इमरान खान साहब को मुश्किल नहीं है, ये मुश्किल पाकिस्तान को हैं। हमारी माशी हालत बहुत पतली हो चुकी है। मलिक साहब बात यह है कि बड़े अखबार भी देखता हूँ, टीवी पे भी देखा है, लोगों से भी सुनता हूँ, तनकीद करते हैं, तनकीद बराए तनकीद, ये बहुत गलत बात है। तनकीद का आपको उस वक्त हक है, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ तनकीद का उस वक्त हक है कि एक आदमी ने कहा कि मैं ये काम करूँगा और वह काम है मस्बत, आपके हक में, आपके फ़ायदे में है, आप पहले तो उसकी करें सपोर्ट उस काम को पूरा करने में, और अगर सपोर्ट नहीं कर सकते तो खामोशी से बैठें, उसकी मुखालफत ना करें, उसे फिर मौका दें, मौका देने के बाद या उसको पूरे अपने जब वो वसाइल इस्तेमाल कर ले उस काम को परफॉर्म करने के लिए, फिर ना कर सके फिर आप तनकीद करें, और तनकीद इस तरह से करें कि ये नहीं कि आप यूं करते, आप ऐसे ना करते, ऐसे करते तो आप अचीव कर लेते, फिर उसका हल भी बताएं, उनको हल भी बताएं, फिर हल भी बताएं। ये होती है जी तमीरी तनकीद। तो वैसे तनकीद तो जिस पे मर्जी आप कर दें, तनकीद की तो कोई बात नहीं है, किसी भी आदमी पे कोई भी तनकीद कर दे, हम प्रोग्राम कर रहे हैं, हमारे ऊपर भी कर दे, इसका क्या है। एक आदमी अपना आइडिया लेके 22 साल तक वो लड़ता रहा, वो एक सीट लेके मतलब उसने मुकाबला किया, और आज अल्लाह ताला ने उसको अगर मौका दिया है कि पाकिस्तान की खिदमत कर सके, तो ये आपका भी फ़र्ज़ है कि आप उसकी सपोर्ट करें। और अगर आप समझते हैं कि जैसे आपने फरमाया कि अगर कोई चीज़ आप समझते हैं कि गलत हो रही है, तो आप उनको मशवरा दें और उसका हल बताएं, हल बताएं उसका, तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इस तरीके से इंशाल्लाह चेंज हो जाएगी। अब सिर्फ जो सबसे बड़ा इनको प्रॉब्लम आएगा ना जी इमरान खान साहब को, वो ब्यूरोक्रेसी से आएगा। देखिए जी, सबसे मैं जब लोगों से कहता हूं ना, सबसे बड़ी बेनिफिशरी जो है ना जी, जी जी, किसी भी, चाहे वो आमरियत है या वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, सबसे बड़ी बेनिफिशरी जो है ना वो ब्यूरोक्रेसी है जी। अब मुझे अगर मिनिस्टर बना दें, इलेक्शन लड़के मैं आ जाऊं, मुझे मिनिस्टर बना दें, तो मैं, मुझे वो मशवरे देंगे, नहीं आपको तो नहीं पता कि ये क्या है क्या नहीं, वो मशवरे देंगे, दे आर द ऑपरेटर्स, दे आर द ऑपरेटर्स, वो सिग्नेचर मुझसे करवाएंगे और करेंगे वही जो उनकी होगा, और आखिर में जो सारा गंद आएगा वो मुझ पे आएगा, ऐसे ही होगा, ऐसे ही होता है। लेकिन अब ये है जी कि रिसेंटली इन्होंने जो शफलिंग की है ब्यूरोक्रेसी के अंदर, सिर्फ ये हुआ है कि ए को बी की जगह लगा दिया, बी को सी की जगह लगा दिया, और वही लोग हैं, वही इन्फ्लुएंशियल माफिया है इसके अंदर, जो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में भी था, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट में भी था, वही लोग फिर बैठे हैं। मेरी एक ब्यूरोक्रेट से बात हुई तो उसने बड़ा सीधा सा मशवरा दिया मुझे, सीधा सा मसला के हल बताया कि किस तरह से इसकी अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। उसने कहा जी आप इनकी लिस्ट निकालें और देखें पिछले 5-6 साल से कौन से ब्यूरोक्रेट्स लिक्रेटिव पोस्ट पर परमानेंटली बैठे हुए हैं, जितने भी परमानेंटली उन पोस्ट पे बैठे हुए उन सबको आप पीछे कर दें और देखें कि कितने लोग इन्होंने खुदे लाइन लगाए हुए हैं, खुदे लाइन समझते हैं ना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो उन लोगों को लेके हैं, वो यकीनन ईमानदार हो गए जिन्हें सीट नहीं दी गई,
इन्होंने सिर्फ अपने अपने आदमी आगे लेके आए हैं, वो जो ईमानदार लोग थे वो बेचारे उन्होंने पीछे कर दिए, वो कॉर्नर कर दिए। अच्छा ये अपना राणा साहब एक बात ऐसे खुडे लाइन वाली बात है, ये जो रिशफल हुई है आर्मी के अंदर एकदम बगैर किसी टाइमिंग के और एकदम ही अभी रिशफल हो गया 6-7 आदमी, ये क्या सिलसिला है? देखिए जो आर्मी का अपना इनसाइड है जी उनका, उसके साथ हमारा यानी कि मेरा ना कोई रابطہ ना मुझे इस बारे में नहीं, रابطے की बात नहीं है, लेकिन जो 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 मैं तो रिशफल की बात कर रहा हूं, मैं जो रिशफल जो की है जो उनकी जो अदारा है उसके अदारे की इंटरनल पॉलिसी होगी या कुछ होगा या उनकी जरूरत होगी उसके तहत किया है चीफ साहब ने, या चीफ साहब कोई चीज देख रहे होंगे या अच्छा ये नायब के जो चेयरमैन साहब हैं जावेद इकबाल साहब, जस्टिस जावेद इकबाल साहब, ये बात चीजों में ऐसे ही घुस जाते हैं, पता भी नहीं होता ना, जज्बाती बात कर देते हैं। नहीं तो वो क्या मतलब इनका क्या फ्यूचर क्या है, क्या ये लेकिन जो नायब की क्रेडिबिलिटी है ना जी, अगर आप ऐसी कोई बात कर देते हैं जब लोगों की पगड़ियां उछालना शुरू कर देते हैं और जब ऐसी कोई पीछे बात... पीछे इन्होंने कोई एक ऐसे भी स्टेटमेंट दी थी जो कि नायब की ज्यूरिसडिक्शन भी नहीं बनती थी। लेकिन चक्कर ये है ना जी, हर आदमी ये कह रहा है कि जी मेरा बनता, अब चीफ जस्टिस साहब कहते हैं जी ये मेरा बनता, ठीक है ना, अब चीफ जस्टिस साहब ने मतलब जिस तरीके से पहले कहा जी हम डैम बनाएंगे, वो फंड भी खोला कर दिया लोगों ने भी, अब वो कहते हैं कि जी जुडिशरी का काम नहीं है बनाना। तो भाई साहब पहले कह देते ना, इलेक्शन से पहले कह देते। सर जिस तरह नवाज शरीफ ने असम्बली में कहा था ना, एक बयान देने के बाद अदालत में आ कहा था, वो तो सियासी बयान था, तो ये भी इस तरह के अब हमारी जुडिशरी भी सियासी बयान दे रही है। और कोई बात नहीं, जो कहते ना वो फलां का बंदा है, वो फलां का बंदा है, ये बंदे पहले मुझे ये बताएं ये किसके बंदे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये भी तो बताएं ना ये किसके बंदे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, डिसीजन सामने बोलते हैं, हर चीज़ सामने पड़ी जाती है, जो वकाला हैं आप चले जाएं किसी भी बार में, उनके पास जो उनके सीनियर हैं उसके लॉयर्स, एक फैसला किसी को दिखा दें वो फैसला मुंह से बोलता है कि मुझे किसने लिखा। देखिए जी राणा साहब, मैं अपने घर को साफ नहीं करूंगा ना तो मुझे कोई हक नहीं है कि मैं आपको या किसी और को कहूं कि यार अपना घर साफ रखो या अपना लान साफ रखो या इसके पौधों को ठीक करो या इसको पानी दो। मैं अपने घर को देखूं पहले। अब जो अदालतों में केस लगे हुए हैं वो नस्ल दर नस्ल लगे हुए हैं जी, उसके लिए इन्होंने कहा कोई लाया मलम बना रहे हैं सर, बाकी सुना हमने। देखिए सर, बाकियों के लिए तो लाहे अमल आप एकदम इंप्लीमेंट कर देते हैं। सर एक चीफ जस्टिस थे, मैं उनका नाम नहीं लूंगा अभी, लाहौर हाई कोर्ट के, क्योंकि मैंने लाहौर हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्टिंग की है कोई 12 साल, तो उनसे बात हुई थी, आती उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया स्पीडी ट्रायल होगा, मैं ये करप्शन इसमें ख़त्म कर दूंगा, वो कर दूंगा, जिस तरह आता है जी कोई उसी तरह उन्होंने कहा। मैंने उनसे एक सवाल किया, मैंने कहा जी आप करप्शन अगर ख़त्म करनी है ना तो अपने अहल मद से करें। कहता क्या मतलब? मैंने कहा जी इससे पहले आप वकील थे, वकालत से शुरू हुए ना, मुझे आप बताएं कि क्या आप तारीख लेने के पैसे नहीं देते थे कि मेरी ये तारीख डाल दें, क्या आप केस अर्जन करवाने के पैसे नहीं देते थे वहाँ पर अहलकार को? बिल्कुल। कहता जी वो तो एक सिस्टम का हिस्सा। मैं कहा फिर ये माने कि जो सिस्टम का हिस्सा करप्शन बन चुकी है, फिर इस तरह की स्टेट आपको तो मालूम है ना, आपको तो मालूम है, पता है कहाँ करप्शन हो रही है, करप्शन हो रही है मतलब जहाँ पे वहाँ पे केसेस लगवाए जाते हैं, खुद तारीख ली जाती है। और यहाँ पर मैं ये इस चीज़ का खुद विटनेस हूँ कि जितने भी वहाँ पर इन्फ्लुएंशियल लॉयर्स हैं वो अपनी मर्जी के बेंच के सामने अपना केस लगवाते हैं। बिल्कुल, हालांकि वो रजिस्ट्रार ने करनी होती है कि किसके पास केस जाएगा, तो इस तरह उन्हें पता है सारा कि कहाँ पे करप्शन होती कहाँ पे नहीं होती। और उन्हें यह भी पता है कौन कौन से जजेस रिटायर्ड हो चुके हैं, अभी तक वो जजेस लॉजेस में रह रहे हैं, किन किन की गाड़ियाँ अभी तक उनके पास हैं, कौन कौन अभी तक प्रिविलेज ले रहे हैं, तो उन्हें रोके ना, क्यों नहीं रोकते? मेरा पाकिस्तान तो ऐसे ही ठीक होगा ना जब हर बंदा ठीक होगा, हम खुद ठीक होंगे जी, हर बंदा को ठीक होना चाहिए ना, ज़रूरी नहीं है कि वो जज हैं या जर्नलिस्ट हैं या वो जर्नल हैं, इनको कोई ना पूछा जाए, क्यों ना पूछा जाए, और जर्नलिस्ट से भी पूछा जाए भी तुम्हारी सैलरी इतनी है ये कुछ कहाँ से बना लिया तुम्हें? सर मेरे एक दोस्त हैं, मैं पेशावर में बैठा हुआ था तो मैंने उसे कहा यार, उस वक्त तो मैंने कहा यार ये पाकिस्तान में जब से हम गए हैं पाकिस्तान के यही हालात हैं और अभी तक हालात उससे बदतर हो गए हैं, अच्छे नहीं हुए, तो ये कैसे तब्दील होगा यार? तो वो
दोस्त मुझे कहने लगा, यार मलिक बात यह है कि जब मैं सिगरेट पीकर और सिगरेट का बट जो है ना ज़मीन पे फेंक कर उस पर पाँच से मसलना बंद कर दूंगा ना, तब्दीली उस दिन आएगी। मैं उस सिगरेट के बट को उसकी प्रॉपर जगह पे फेंकूंगा, तब तब्दीली आएगी। हमारा मसला ये है कि हम ये कहते हैं कि जनाब मैं तो ठीक हूँ। नहीं, दूसरी की आंख का इन्हें वो क्या कहते हैं, शतीर नजर आता है। अपनी आंख का शतीर नजर नहीं आता, दूसरी आंख का तिनका नजर आता है। तिनका नजर आता है। तो वो यही बात है कि मतलब अगर हम खुद तब्दील नहीं होंगे तो कुछ भी नहीं होगा। नहीं, अच्छी बातें की हैं जी। वो ये नहीं है कि जुडिशरी की हो रही है, कुछ बातें अच्छी भी की हैं चीफ साहब ने और कुछ वो भी की हैं कि जो चीफ साहब का काम नहीं है। अच्छा, बहरहाल फिर ब्रेक पे जाते हैं। चले चले, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो ये जरा कैनेडियन पॉलिटिक्स पे बात करते हैं कि अगले साल जो है इलेक्शन भी आ गया फेडरल का जी, और अभी जो है ये काउंसिल के भी इलेक्शन आ गए हैं, तो इस पर बातचीत करते हैं। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। ब्रेक के बाद दोबारा राणा सुहेल साहब के साथ बात करते हैं। थैंक यू। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। एक मरतबा फिर राणा सुहेल साहब के साथ। जी राणा साहब, अगले साल फेडरल इलेक्शंस हैं कनाडा में, अभी अक्टूबर में गालबन प्रोविंशियल था, नहीं काउंसिल के इलेक्शन हो रहे हैं। नहीं, इस अक्टूबर में आ रहे हैं। इस अक्टूबर में आ रहे हैं इलेक्शन। हमारे काफ़ी पाकिस्तानी निजात लोग दोबारा मैदान में हैं काउंसिल के इलेक्शंस में। आप और मैं समझता हूँ कि मिसेस सागा की जो मेयर हैं बोनी क्रॉम्बी, वो दोबारा जी बन सकती हैं क्या, बन गई हैं या बन जाएंगी, क्योंकि मुकाबले में कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं है। ब्रैम्पटन में थोड़ा सा सख्त मुकाबला है कि पैट्रिक ब्राउन जो हैं वो लिंडा जाफरी के मुकाबले, हाँ वो आ गए हैं, वहाँ पे मुकाबला है जी। टोरंटो में भी अभी तक जो हमारे हैं उनका मुकाबला अभी किसी जॉन टोरी के साथ कोई इतना कोई कैंडिडेट नहीं आया, अभी तो टाइम है जी। तो आप बीइंग ए जर्नलिस्ट, आप इस इलेक्शन को किस तरह ले रहे हैं? किस इलेक्शन को, काउंसलर के फेडरल के बाद? काउंसलर का इलेक्शन जी कनाडा का जो सबसे टफेस्ट इलेक्शन होता है ना जी, जो मैंने देखा है, सबसे मुश्किल इलेक्शन काउंसलर का इलेक्शन है और सबसे ज़्यादा कैंडिडेट भी इसी में आ जाते हैं। और कैंडिडेट क्यों आते हैं? कैंडिडेट इसलिए आते हैं क्योंकि मोस्टली ये प्रोविंशियल इलेक्शन के 6-7 महीने बाद होता है जी। जी, प्रोविंशियल इलेक्शन के 6-7 महीने बाद ये हो रहा होता है। प्रोविंशियल इलेक्शन में कोई ना कोई कैंडिडेट आते हैं, कैंपेन्स होती हैं, उनके अंदर लोगों का कोई नेटवर्किंग बनती है, उसी नेटवर्किंग का इस्तेमाल वो अपने काउंसलर के इलेक्शन के अंदर, सिटी इलेक्शन के अंदर करना चाहते हैं। और ये सिर्फ इतनी सी नेटवर्किंग कर लेने से या किसी के साइन बोर्ड लगा देने से या किसी की कैंपेन अरेंज कर देने से ये काउंसलर के इलेक्शन नहीं लड़े जाते। अगर कोई समझता है कि इस तरह लड़े जाते हैं कि मैंने एक कैंडिडेट की 6 महीने पहले कैंपेन की, वो कैंडिडेट जीत गया तो मैं भी जीत जाऊँगा, इस तरह इलेक्शन काउंसलर के नहीं जीते जाते। काउंसलर का इलेक्शन वो है जो आपकी पर्सनल इंटरेक्शन पर होता है जी। हाँ बिल्कुल, इसके अंदर कोई पार्टी इन्वॉल्व नहीं होती, कोई मज़हब इन्वॉल्व नहीं होता, कोई चीज़ इन्वॉल्व नहीं होती, कोई रंग, कोई नस्ल, कोई चीज़ इन्वॉल्व नहीं होती। जिसका पर्सनल लिंक है किसी के साथ उसको वोट देता है। तो यहाँ पर जो बात आप करना चाह रहे हैं वो बात ये है कि जिस तरह आपने अभी थोड़ा सा हिंट दिया कि पाकिस्तान भी बहुत हिस्सा ले रहे हैं, मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि अभी तक किसी भी पाकिस्तानी ऐसे का नाम मैंने नहीं देखा जिसने प्रॉपर होमवर्क किया हो या 4 साल पहले या 5 साल पहले इस इलेक्शन की प्रिपरेशन उसने शुरू की हो। हाँ ये ज़रूर है उनकी जो मेजॉरिटी है वो कोई सलमा जहाद के बोर्ड लगा रही होती थी तो कोई इकरा खालिद के वो बोर्ड लगा रही होती थी, और प्रोविंशियल इलेक्शन में मज़हर शफीक के बोर्ड लगा रही होती थी या किसी और पार्टी के लगा रही होती थी पाकिस्तानी के, तो इनका वहाँ पर तो वर्क है, लेकिन अपने अपने वार्ड के अंदर, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर इनकी कोई कंट्रीब्यूशन मुझे अभी तक नज़र नहीं आई।
तो ये जो इमरान मियां हैं या जिन्होंने इलेक्शन लड़ा प्रोविंशियल, तो वो भी तो खालिद उस्मान साहब मुझे मिले थे, वो अपना इलेक्शन लड़ रहे हैं जी। खालिद उस्मान साहब तो इन रहते हैं जी, वो तो जी, काम करते रहते हैं। मुझे कल मिले थे और वो तो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और इंशाल्लाह हम उनको बिल्कुल बुलाएंगे और उनसे बातचीत करेंगे कि उनका क्या जो है एजेंडा क्या है। नहीं, जैसे इमरान मियां साहब थे जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया और भी कैंडिडेट थे जी, जी। तो लिबरल पार्टी के अपने दानियाल साहब थे, हाँ इब्राहिम दानियाल थे, तो क्या ये भी मतलब, लेकिन इनको अब पार्टी में क्योंकि पार्टी मेंबर्स हैं ना जी, तो क्या ये इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं इस तरीके से? बिल्कुल ले सकते हैं, कोई पाबंदी तो नहीं है इनको, पाबंदी नहीं है किसी पे भी, लेकिन आजाद हैसियत से क्योंकि पार्टी का काउंसलर में पार्टी नहीं होती, पार्टी का ताल्लुक नहीं है जी जी जी, ले सकता कोई भी, कोई ले रहा है इसमें अभी तक तो कोई नहीं जो सामने आया, मेरा ख्याल वो नहीं लेंगे। अच्छा, लेकिन एक चीज है, जिन लोगों के आपने नाम गिनवाए हैं ना, इन लोगों को चाहिए था कि अपने साथ एक ऐसी टीम तैयार करें, अभी भी नहीं की तो अभी करनी शुरू कर दें नेक्स्ट इलेक्शन के लिए, जो इनके भी काम आएगी, काउंसलर के इलेक्शन के लिए भी काम आएगी। जी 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 जी, तो वो जो चीज़ है फेडरल इलेक्शन के अंदर भी फिर इनका काम आएगी। जब तक इनकी पर्सनल इंटरेक्शन नहीं होगी, नेटवर्किंग नहीं होगी, इलेक्शन लड़ना इतना आसान नहीं, ये नहीं है कि यहाँ पर लिबरल का आया तो लिबरल को वोट दे दिया। अब तो ऐसा भी नहीं हुआ, अब तो लिबरल के खिलाफ वोट गए हैं सारे प्रोविंशियल में अंदर, क्योंकि पॉलिसी के खिलाफ दे दिए लोगों ने वोट, उन्हें पॉलिसी पसंद नहीं आई उसकी, कैथलीन वेन की। जी जी जी, नहीं तो लेकिन अब देखिए, चलें आ जाते हैं फेडरल इलेक्शन पे जी। अब हमारे सलमा जाहिद साहिबा जो हैं वो एमपी हैं जी, इकरा खालिद एमपी हैं, अब कारकर्दगी पे आते हैं, तो क्या आप समझते हैं कि इनकी कारकर्दगी जो है, मैं तो समझता हूँ कि सलमा जाहिद की कारकर्दगी बहुत अच्छी है, वो लोगों के साथ मिलती हैं, लोगों के मसाइल हल करती हैं, इतनी बीमारी के बावजूद अल्लाह ताला उनको सेहत एक कामिल अता करे, इसके बावजूद उन्होंने लोगों के साथ मिलना जुलना अपने ऑफिस में बैठना ख़त्म नहीं किया जी। तो यहाँ पे मिसागा में तो मैं चूंकि ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हूँ, मैं इन्वॉल्व हूँ ना जी, मुझे जी पता जी है मिसागा का जी जी, तो मिसागा के अंदर हैं जी इकरा खालिद जी जी, अनमिल्स के इलाका से इकरा खालिद हैं जी जी, तो बहुत एक्टिव हैं वो। अच्छा, बहुत एक्टिव है, एक्टिव देखिए इन लोगों से किसी को क्या काम है, किसी को कोई काम नहीं इन लोगों से, सिवाय इसके हम पाकिस्तानी हैं, हमने वीज़ा अप्लाई करना होता है, इनसे लेटर लेना होता है कि हमें कोई लेटर दे दें ताकि आप हमें जानती हैं और हम इस इन हालात के या इस के अहल हैं कि हम उनको कॉल कर सकें, और वो भी उस वक्त वो लेटर देते हैं सारे डॉक्यूमेंट्स हमसे लेके, हमारी बैंक स्टेटमेंट लेके, हमारी वो लेके, ये चीज़ें कोई 8-10 चीज़ें लेने के बाद फिर वो कोई आपको सिफारशी लेटर जैसे कहते हैं वो समझ लें, इसके अलावा कोई काम नहीं, नहीं काम वो मैं मकाम नहीं कर रहा राणा साहब, मैं राणा साहब जब असेंबली में आप बैठते हैं सर, असेंबली की बात आ रहा आप वोकल हैं, नहीं मैं आ रहा हूँ ना वहीं पे आ रहा हूँ जी जी, तो ये तो है आपका कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर, कॉन्स्टिट्यूएंट के साथ, दूसरे आपका असेंबली के अंदर आप क्या करते हैं। इकरा खालिद की बड़ी अचीवमेंट है जो बिल वो लेके आई थी 103 क्या नाम था उसका, जो इस रेसिज्म के खिलाफ था, इसके खिलाफ था, जो फंडामेंटलिज्म के खिलाफ था, और पूरी दुनिया पे वो क्रिटिसाइज हुई इकरा खालिद, और इकरा खालिद का वो बिल जो मंजूर हुआ था उसको अप्रिशिएट किया गया, मोस्ट ऑफ द कंट्रीज अप्रिशिएटेड इट, कि जब दूसरे लोगों के साथ होती है उन्होंने कहा जी मैं सिर्फ मुसलमान की बात नहीं कर रही, किसी भी मजहब की तोहीन नहीं होनी चाहिए, लोगों ने उठा के उसको कर दिया, लेकिन इकरा खालिद की कंट्रीब्यूशन है इसके अंदर, और वो अपने इलाके में भी एक्टिव है। अच्छा। वो मुझे इस तरह से पता है कि उनकी हमेशा इनविटेशन आती रहती है, एवरी फ्राइडे कोई ना कोई मिनिस्टर कॉल किया होता है अपने ऑफिस के अंदर, वहाँ से लोगों को बैठा के उनके पूछते हैं भी आपका कोई क्वेश्चन, आपका कोई क्वेश्चन, आपकी कोई प्रपोजल, तो अच्छा। ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। अच्छा, तो वो एक्टिव है वहाँ पर। नहीं, और ये जो मतलब ओवरऑल जो जस्टिन ट्रूडो की हुकूमत है जी, ये अगले 4 साल के लिए भी मुंतखब होगी या अभी कोई? तक तो जी इमिग्रेंट्स के अंदर तो जस्टिन ट्रूडो अभी तक फेवरेट है, क्योंकि इमिग्रेंट्स के उन्होंने बहुत सी फैसिलिटीज़ दी हैं जी जी,
और जब सारी दुनिया ने इनकार कर दिया इमिग्रेंट्स के लिए, आपके शाम और दूसरे अरब रिफ्यूजीज के लिए तो जस्टिन ट्रूडो ने उनको बुलाया और उसे अपने मुल्क के अंदर भी काफ़ी इस चीज़ की। लेकिन अब सऊदी अरब के साथ इनके जो टेंशन बढ़ी है उससे क्या? सऊदी अरब का तो दिमाग ख़राब है सर, सऊदी अरब का दिमाग ख़राब है। वो समझ रहा है कि वो वहाँ पर बादशाह, वो सारी दुनिया का बादशाह। इस तरह नहीं होता सर, दुनिया बदल चुकी है। और इसमें ट्रूडो ने गलत क्या किया था? कोई बात गलत की थी? भाई मेरे मुल्क का सिटीज़न है, मेरा राइट है, मैं उसको डिफेंड करूं, मैं उसकी रिक्वेस्ट करूं। हमारे पाकिस्तान के अंदर वो लोग कत्ल कर देते हैं, सरेआम गोली मार देते हैं, अमेरिका उठा के ले जाता है, उसके बारे में कोई बोलता नहीं। तो वहाँ पर हमारे अगर सिटीज़न है, कैनेडियन सिटीज़न है, उसके लिए हमने कहा भी उसने क्या किया, उसने एक ब्लॉग लिखा ना, उसने यही लिखा ना वहाँ पर ह्यूमन राइट्स नहीं है, तो आप कहें कि ह्यूमन राइट्स हैं? बिल्कुल, उसने तो सच को सच बोला ना। आप निकाल दें उसको, डिपोर्ट कर दें, निकाल दें, डिपोर्ट कर दें, पाबंदी लगा दें। जी जी, आप उसके ऊपर इस तरह कर रहे हैं, हम ये कर देंगे, वो पता नहीं 100 कोड़े और 100 साल कैद और पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं आप। तो वो मेरे मुल्क का अगर सरबरा मेरी हिफाजत नहीं करेगा तो किसकी करेगा? बिल्कुल बिल्कुल। तो वो तो ट्रूडो ने बिल्कुल ठीक किया। और वैसे भी सऊदी अरब जब से ट्रंप साहब वहाँ पर एक दौरा करके आए हैं, उसके बाद देखिए सर, मैं आपने ट्रंप साहब की बात की जी, मुझे इतना अफसोस होता है कि एक टाइम था कि जब पाकिस्तान में इस्लामिक कॉन्फ्रेंस होती है जी, तो सारी मुस्लिम ममालिक के सरबराहान पाकिस्तान में आते हैं और हम उसको चेयर करते हैं जी, और हम अपने, अब एक टाइम ऐसा आया कि जनाब सारे दुनिया के इस्लामी ममालिक के सरबराहान सऊदी अरब में बैठे और उनको चेयर किया ट्रंप ने जी, ऐसा ही हुआ। और हमारे मुल्क के वजीर आजम मियाँ नवाज शरीफ, एक छोड़े मियाँ नवाज शरीफ या कोई भी हो, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और एक एटमी कुवत के सरबरा, उनको तकरीर करने का मौका ही नहीं दिया गया। अच्छा मलिक साहब, आप कह रहे हैं जी हमारे प्राइम मिनिस्टर को मौका नहीं दिया गया। भाई जो बैगर है, बैगर की कौन इज्जत करेगा, मुझे ये बताएं। मैं भी उस मुल्क का सर, आप बैगर की बात छोड़े ना, मैं ये कह रहा हूँ सर, सऊदी अरब से हम पैसे मांगते हैं, अमेरिका से हम पैसे मांगते हैं, किसी के साथ। मैं मियां साहब की बात नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, मियां साहब की मैं बात ही नहीं कर रहा, मैं एक ओहदे की बात कर रहा हूँ, एक मुल्क की बात कर रहा हूँ। और दूसरी बात यह है सर, जब आप किसी को इतना सर पे चढ़ा लेते हैं फिर ऐसे सलूक करता है ना, तो ट्रंप साहब जो है वो अब इस्लाम, ट्रंप नहीं, नहीं ट्रंप देखिए, जो सऊदी अरब है इस वक्त 100% ट्रंप के साथ है और ट्रंप सऊदी अरब के साथ है, और ये सऊदी अरब समझ ले जिसके साथ अमेरिका लगता है उसका बेड़ा गर्क करके जाता है, तो इनका आगाज हो चुका है। अच्छा, ये आज की बात है, ये 10 साल बाद ठीक हो या 5 साल बाद ठीक हो, नोबडी नोज, लेकिन अमेरिका की ये हिस्ट्री है, जिसके साथ भी लगा ये उसका बेड़ा गर्क। चले, हमारे पास वक्त बहुत काम है। ये ट्रंप साहब की जो इम्पीचमेंट का चल रहा है काम, तो क्या ये इम्पीचमेंट इनकी हो जाएगी? मेरा ख्याल है मुश्किल है। अच्छा, इम्पीचमेंट नहीं होगी इनकी, क्योंकि देखिए वहाँ पर भी ये जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है अकेला ही थोड़ी बनता है, और अमेरिका अकेला ही थोड़ी बनता है प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, उसके अंदर भी पेंटागन है ना जी, तो वहाँ पर बहुत से उनकी भी अपनी रिजर्वेशंस हैं, ऐसे इम्पीचमेंट नहीं हो जाती वहाँ पर। आपने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की बात की, तो कौन आ रहा है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान? देखिए जो विनर पार्टी है फिलहाल तो उसी का आना चाहिए, अलवी, लेकिन जो एतजाज़ हसन उन्होंने इंडक्ट किया है अपोजिशन, एतजाज़ हसन की पर्सनैलिटी ऐसी है या ताल्लुकात ऐसे हैं कि हो सकता है पीटीआई के वोट तोड़ जाए। नहीं, वोट तोड़ें, लेकिन मुस्लिम लीग का वोट उन्हें नहीं मिलेगा। नहीं नहीं, मुस्लिम लीग अगर मान गई तो फिर तो देंगे ना वो। हाँ, मगर मान गई, लेकिन उनके तहफ़ुज़ात हैं पनामा केस पे, जो उनके बयानात हैं या जो उन्होंने रिमार्क्स दिए हैं। जी जी जी, वो ये कहते हैं कि अगर वो उनसे वापस, और उनसे सर ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर वो इसलिए वोट नहीं दे रहे कि एतजाज़ अहसन ने गैर संजीदा ज़ुबान इस्तेमाल की, और उन्होंने इसलिए वोट नहीं दिया कि जनाब इन्होंने जरदारी के बारे में गलत ज़ुबान इस्तेमाल की, मैं समझता हूँ ये वेरी पॉजिटिव थिंग कि कम अज़ कम इन सियासतदानों को इतनी अकल आएगी कि इतनी ज़ुबान गलत ना बोलें कि कल को ज़रूरत पड़े और हमारे सामने आ जाए। राणा साहब, बहुत अच्छा लगा आप यहाँ पे आए और हमारे साथ बातचीत की, हमारे नाज़रीन के साथ कुछ बातें की, बड़ी मेहर। तो इंशाल्लाह फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी, इंशाल्लाह अच्छे हालात आएंगे। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे।
हमने जो कुछ बातें की, पाकिस्तान अपने जहन से पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बातें की, हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आपकी मोहब्बतों और दुआओं के साथ लियाकत नवाज मलिक इजाज़त चाहता है। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, कनाडा पाइंदाबाद।